हेलो फ्रेंड आपण मैंने देखी पार्टी एवं ओडिया आपणकर ओडिया ब्लॉग आपण को खासी हो कि जदि आपण खासी हो तो ताले आपण को पाई एक नुआ वीडियो पोस्ट करछि तुलसी टस कफ सिरप जायकार कंपनी रो तुलसी टस कफ सिरप आपण मैंने देखी पारथबे आपण को खास पाई बारंबार जदि खास लगी रोथबो जदि खास छाड़ू नहीं ताले आपण मैंने एही सिरप को व्यवहार करि परिबे तुलसी टस सिरप चलतु ए विषय जदि आपण जानिबा चाहते ताले वीडियो प्रथम शेष पर्यंत देखंतु एवं भल लगे सब्सक्राइब निहाती कर दियंतु एवं शेयर करने को भूलेबेनी। वीडियो स्टार्ट करी सांग माने चलतु ए तुलसी टस सिरप विषय जानकारी नेबा। आपण मैंने देखि पारंते जायकार कंपनी रे तुलसी खांसी का फॉर्मूला जो सुशी ना लाए मुलेठी एवं शहद की उत्तमता युक्त प्रोपोटरी आयुर्वेदिक मेडिसिन जायकार कंपनी रो देखुं हनी अच्छी शुंठी सोरिष अच्छी तो आपण मैंने या केमती नेबे जदि आपन को खास हो तो बारंबार खास हो तो खास छाड़ूनी चलतु जानिबा डोज विषय आइडियल विथ लुक वार्म वाटर टिके उषुम पानी नेबे चिल्ड्रेन छुआ मक जमती कि आपंकर 5 वर्ष रु एक वर्ष छुआ भी चलो 1 वर्ष 2 वर्ष 3 वर्ष 4 वर्ष 5 वर्ष 6 7 8 वर्ष एमती छुआ को आपण मैंने दे पारे 1 चामच 2 रु 3 टाइम आपन दियंतु एवं आपणकर जदि 7 8 9 10 11 वर्ष पर्यंत छुआ को आपण मैंने दे पारे केते 7.5 ml एवं आडल्ट को देव आप 10 ml बा 2 चामच आपण मैंने 3 टाइम सकाळे दिन बेला राति दे पारे। मिश्रित होती देखो हनी मिश्रित होती मुलेथी मिश्रित होती तुलसी रस मिश्रित होती आप तुलसी टस सिरप रे तुलसी रस हनी और मुलेथी मिश्रित होती। दाम विषय जान देखा दाम हूँ 77 टंका। तिरुपति मेडिकेयर लिमिटेड कंपनी रो मैन्युफैक्चर अच्छी तो आपण मैंने या खास जदि बारंबार हो ताल आप मैंने खास यूज करें यूजफुल इन खास सभासा कांथ रोग। सांग मैंने कंपोजिशन विषय जानवे कि कंपोजिशन तो आपको देखी आहरी मध्य कंपोजिशन अच्छी बहुत सारा कंपोजिशन अच्छी तो आपण मैंने या जदि व्यवहार करेंगे तुलसी फ्लेवर अच्छी तुलसी रसर मिश्रित होता है खासी सिरप आपको बहुत भल काम कर चलते तार प्राइस विषय जाना प्राइस हूँ आपंकर देखी 77 टंका 77 टंका अच्छी ना सांग मैंने देखुं किंतु मार्केट आपको मिल के आपको 50% डिस्काउंट मिल जाए मार्केट रे जदि आप मैंने कौन सी स्टोर को जाऊँच खास सिरप करने तुलसी टस ताले 50% डिस्काउंट रे कहतु देवाई आपको 50% डिस्काउंट देते क्षति हेनी बहुत सुंदर मार्जिन अच्छी। तो सांग मैंने आपको केमती लगे वीडियो निश्चय जनइबे खास खास सिरप आप व्यवहार करेंगे केमती डोज मुझे बतईली आपको केमती देवे डोज विषय तो आपको दे दीची जानकारी दे दीची एवं कंपोजिशन आपको दे तुलसी हनी एवं मुथेली मिश्रित हो खास सिरप 100 ml अच्छी जायकार कंपनी रो सांग मैंने बहुत भल खास सिरप अच्छी या आप यूज करके आपंकर खास को भल करें। सांग मैंने वीडियो केमती लगला निश्चय कमेंट करेंगे भल लगे सब्सक्राइब करते और शेयर करने को भूलें नुआ नुआ वीडियो देखापी खास एवं ओडिया आपण बहुत भल भल वीडियो पोस्ट करें सब्सक्राइब निहत करेंगे शेयर प्रथम शेयर करूँ तेज जाकि आपन को नुआ नुआ वीडियो पोस्ट करी और सब्सक्राइब करदे और कमेंट करके भूलें। हेलो फ्रेंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अबाउट मेडिसिन ओडिया नुआ नुआ वीडियो एमती देखिए आपण मैंने मो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करने को भूलु नहीं।